गांव में सूखा पड़ा था। पेड़ पौधे सब मर चुके थे और एक माँ बनने वाली तोता अपनी कोमल उम्मीदों के साथ उड़ चली, एक सुरक्षित आशियाने की तलाश में। जंगल के एक शांत झरने के पास उसे एक मजबूत शाखा मिली। वहीं उसने घोंसला बनाया और कुछ ही दिनों में 3 नन्हे जीवन उसके पंखों के नीचे थे। नन्हे तोते चहचहाने लगे। माँ रोज प्यार से खाना लाकर उन्हें खिलाने लगी, पर उस शांत झरने के नीचे मौत छुपी बैठी थी। एक दिन जब माँ दाना लेने गई, मगरमच्छ ने झपट्टा मारा और सब कुछ बदल गया। उधर बच्चे भूख से बिलखते रहे और जब झरने तक पहुंचे, उन्हें मिली माँ की पंखों से भरी शांत देह। वे लिपट गए अपनी माँ से। शायद ये उनकी पहली और आखिरी विदाई थी।